बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हर खाने के बाद अगर सौंफ का आधा चम्मच खा लिया जाए तो आपकी आंखें रोशन हो जाएंगी। अगर आपके पेट में कीड़े हो जाएं तो शहद में अजवाइन मिलाकर चाट लें। इससे आपके पेट के कीड़े बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। मक्खन के साथ अदरक खाने से बलगम का जड़ से ख़ात्मा हो जाता है। अगर आप पेशाब की जलन की वजह से परेशान हो रहे हैं तो अनारदाना इसके लिए बेहतरीन है और ये बहुत फ़ायदेमंद है। ना सिर्फ कोलेस्ट्रॉल को कम करता है बल्कि वो ज़्यादा ब्लड प्रेशर को भी नॉर्मल कर देता है। आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं।